तो अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, हाजिर है एक नई वीडियो के साथ। तो आज हम आपको बताएंगे कि जंगली मुर्गा भी कुछ छिलते किस तरह है, उसकी खाल कैसे उतारते हैं। बिल्कुल एक आसान तरीका आपको बताएंगे, तो जुड़े रहिए हमारे साथ। चलना शुरू करते हैं। तो जैसा कि आप देख सकते हैं दोस्तों, हमने इसको पूरी तरह से छील लिया है। इसकी जो खाल है बिल्कुल हमने उतार ली है, और हमने इसकी खाल इस तरह से उतारी है ताकि ये लगे ही नहीं कि इसमें से गोश्त निकला हुआ है। अभी आपको ये दिखाते हैं, ये मैं इसको यहाँ पर रख रहा हूँ, आपको ये दिखाते हैं। ये देखिए, ये देखिए, जैसे इसमें कुछ निकला ही नहीं था। तो दोस्तों, अगर ये आपको हमारी वीडियो अच्छी लगी तो इसे लाइक, शेयर और कमेंट करें, और अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो उसे सब्सक्राइब कर लें, और साथ में बेल आइकन का बटन प्रेस कर लें ताकि हमारी नई वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। अल्लाह हाफ़िज़।